Hello students, welcome back. This is Ehsan Ali Asamadi and thanks for subscribing our channel and thanks for your love and support. So students, हमने start किए थे 12th standard chapter number 4 applications of derivative, जिसमें हमने module 1 किया था how to find the normal and equation of a tangent. Then we started with the last module, that is applications of derivatives in economics. So we'll continue with the same, and today will be the last topic, and that is elasticity of demand. Elasticity of demand is given by minus P upon D, derivative of demand with respect to price. So we observe the following situation in the formula for elasticity of demand, where demand is a decreasing function of price. So it will be less than zero, decreasing hai, to less than zero hoga. Also price P and demand are always positive, so it's greater than zero. So elasticity of demand is given by minus P upon D, derivative of demand with respect to price. So we're doing sums जो इस फॉर्मूला के बेस पे होंगे. सो विल स्टार्ट विद द लास्ट एक्सरसाइज 4.4. सो बिफोर वी स्टार्ट, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के जो वैल्यूज का जो रेंज है, द रेंज इज सपोज इट इज इक्वल टू जीरो. सपोज आपका इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का जो वैल्यू है इट इज जीरो, देन इन दिस सिचुएशन डिमांड इज परफेक्टली इन इलास्टिक. मतलब हमारा इट्स डिमांड विल बी इन इलास्टिक. सेकेंड, इफ द वैल्यू ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज बिटवीन जीरो एंड वन, then the demand is relatively inelastic. If the value of elasticity of demand is 1, the demand is exactly proportional to the price and the demand is said to be unitary elastic. And the last one, if the value is greater than 1, then the demand is relatively elastic. Matlab, agar hamara answer equal to 0 or 0 or 1 ke beech mein hai, then the demand is inelastic. And agar hamara answer is greater than 1 or equal to 1, then it is, the demand is elastic. So based on the sums, हमें पूछा जाएगा कि हमारा जो demand है, comment on the result, किस तरीके का demand है. So we need to mention this. Further, let us establish the relation between marginal revenue, average revenue and elasticity of demand. Marginal revenue, किससे denote करते हैं हम, RM, average revenue, RA and elasticity of demand. So इनके बीच का relation क्या है. So just we need to remember this formula. The relation is RM equal to RA 1 minus 1 upon elasticity of demand, where RA is price, average revenue. अगर याद होगा आपको, हमने previous lecture में किया था, average revenue, it is nothing but price. So let us start with the sums. So based on these formulas, so we'll start with the first sum, question number 7, exercise 4.4. Find the marginal revenue if the average revenue is 45 and the elasticity of demand is 5. So we'll be doing 7 first. So what is given to us? It is given, find the if the average revenue is 45. So average revenue, it is 45 and the elasticity of demand is 5. What we need to find? Kya find karna hai hume? Marginal revenue, RM. सोल्यूशन, नाउ हमें आर एम का वैल्यू फाइंड करना है, हमें आर ए दिया हुआ है एंड इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड दिया हुआ है. सो हमें पता है कौन सा फॉर्मूला हम यूज करेंगे, हम रिलेशन का फॉर्मूला यूज करेंगे. विल डायरेक्टली स्टार्ट फ्रॉम हियर, मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल टू एवरेज रेवेन्यू 1 माइनस 1 अपॉन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. सब्स्टिट्यूट कर देंगे वैल्यूज, द वैल्यू ऑफ आर ए इज 45, 1 माइनस 1 upon 5. Further simplify, 45, we'll take LCM, 5 minus 1 upon 5. So 45 multiply by 5 minus 1 is 4 upon 5. 5 9s are 45, 9 4s are 36. So therefore, kya hai hamara? Find the marginal revenue. Therefore, marginal revenue is 36. Very simple sum, ek hi relation pe karna hai. That is RM equal to RA 1 minus 1 upon elasticity of demand. Start karenge second question. Find the price if the marginal revenue is 28 and the elasticity of demand is 3. So same formula will apply. What is given to us in the second question? क्या दिया हुआ है? फाइंड द प्राइस. क्या फाइंड करना है?
to find price. Price that is P, मतलब that is average revenue की बात कर रहा है वो. If the marginal revenue is 28 and elasticity of demand is 3. अब बताओ, आपको RM दिया हुआ है, आपको RA find करना है और आपको elasticity of demand दिया हुआ है. एक ही फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे, सेम फॉर्मूला, दैट इज RM इक्वल टू RA 1-1 अपॉन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. विल सब्स्टिट्यूट RM इज 28 इक्वल टू RA, हमें फाइंड करना है, एंड 1-1 अपॉन 3. सिंप्लीफाई करेंगे, 28 एज इट इज एवरेज रेवेन्यू, 1-1/3 LCM लेंगे, दिस विल बिकम 3-1/3. सो 28 इक्वल टू RA 2/3, विल ओपन द ब्रैकेट्स, 28 इक्वल टू RA मल्टीप्लाई बाय 2/3 क्रॉस मल्टीप्लाई, 28 मल्टीप्लाई बाय 3/2 इक्वल टू RA. देयरफॉर RA इक्वल टू, रिड्यूस करेंगे यहाँ पे, 2 × 1 = 2, 4 = 8, सो इट्स 42. एवरेज रेवेन्यू इज 42 एंड देयरफॉर द प्राइस इज 42. फाइंड द प्राइस, देयरफॉर द प्राइस इज 42. बहुत ही सिंपल सम्स है. विल स्टार्ट विद द नेक्स्ट वन, थर्ड वन. So this was our first one, second one. So find the elasticity of demand. क्या find करना है? To find elasticity of demand. If the marginal revenue is 50, and price is 75. Price means RA is 75. Price, average revenue. Previous lectures में हमने देखा था how average revenue is known as price. So substitute कर देंगे. एक ही relation है हमारे पास, that is marginal revenue equal to average revenue 1-1 upon elasticity of demand. We'll substitute RM 50 equal to RA 75. 1-1 upon elasticity of demand. Simplify करेंगे, so 75 is multiplied by 1-1 upon elasticity of demand. So multiply इस तरफ आ जाएगा, left hand side में it will be divide equal to 1-1 upon elasticity of demand. We'll reduce it. 5 × 10 = 50. 25. So 10/15 इक्वल टू 1-1 upon इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. दिस कैन बी फर्दर रिटन एज 1-1 upon इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इक्वल टू 10/15. 5 × 3 = 15. सो 1-1 upon इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इक्वल टू 2/5. बहुत ही सिंपल सम्स है. सो 2/5 50 इक्वल टू 75, 1-1 upon इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. सो विल ट्राई टू सिंप्लीफाई दिस. सो 50, 75 मल्टीप्लाई में हो जाएगा डिवाइड, 75 इक्वल टू 1-1 upon इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. सो 50/75 रिड्यूस करेंगे हम. सो 5 × 10 = 50, 5 × 1 = 5, 5 × 5 = 25, फर्दर 5 × 2 = 10, 5 × 3 = 15. सो क्या बचा? 1-1 upon इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इक्वल टू 2/3. हमें फाइंड करना है इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. सो उसको हम लेफ्ट में रखेंगे एंड बाकी रिमेनिंग टर्म्स को हम राइट में ट्रांसफर कर देंगे. 2/3 + 1 विल बिकम -1. सो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आपको फाइंड करना है तो उसको मैं लेफ्ट में रखूंगा.
सो वन अपॉन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड लेफ्ट में रखा, उसका साइन नेगेटिव है, सो माइनस वन अपॉन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड विल रिमेन ऑन LHS. अब वन को राइट हैंड साइड में ट्रांसफर किया, फर्दर सॉल्व करेंगे, माइनस वन अपॉन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इक्वल टू LCM लेंगे, दिस विल बिकम टू माइनस थ्री अपॉन थ्री, सो माइनस वन अपॉन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इक्वल टू माइनस वन अपॉन थ्री, एंड वन अपॉन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज इक्वल टू वन अपॉन थ्री. माइनस वन अपॉन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड था, माइनस नहीं चाहिए हमें, पॉजिटिव में चाहिए, सो सारे इक्वेशन का साइन चेंज कर देंगे, सो दिस माइनस विल बिकम प्लस एंड दिस माइनस विल बिकम प्लस एंड विल क्रॉस मल्टीप्लाई, देयरफॉर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज थ्री. आई होप सम क्लियर है, बहुत ही सिंपल सम्स थे. मेन क्वेश्चन नंबर सेवन के थ्री सब क्वेश्चंस थे, एक ही फॉर्मूला के बेस पे थे, दैट इज द रिलेशन बिटवीन मार्जिनल रेवेन्यू, एवरेज रेवेन्यू एंड इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. विल प्रोसीड विद अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, विल कंटिन्यू विद अवर नेक्स्ट सम, क्वेश्चन नंबर एट, एक्सरसाइज 4.4. इफ द डिमांड फंक्शन डी इज इक्वल टू पी प्लस सिक्स अपॉन पी माइनस थ्री, फाइंड द इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड एट पी इक्वल टू फोर. हमें इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड फाइंड करना है. अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ जाएगा, सर हमारे पास दो फॉर्मूलाज है, पहला इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इक्वल टू माइनस पी अपॉन डी डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस, ये हमारा फर्स्ट फॉर्मूला है. एंड सेकंड फॉर्मूला जो हमारे पास है वो है मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल टू एवरेज रेवेन्यू वन माइनस वन अपॉन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. अब बोलोगे सर दोनों में से कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करने का, तो सपोज मैं बोलता हूँ सेकंड फॉर्मूला अप्लाई करो सबसे पहले. सो RM इक्वल टू RA वन माइनस वन अपॉन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, क्या आपके पास RM और RA का वैल्यू है, क्या आपके पास मार्जिनल रेवेन्यू और एवरेज रेवेन्यू का वैल्यूज है? नो वी डोंट हैव. हमारे पास डिमांड का वैल्यू है, डिमांड इज अ फंक्शन ऑफ प्राइस, हमने प्रीवियस मॉड्यूल में देखे डिमांड इज अ फंक्शन ऑफ प्राइस, और उसका हमें इन टर्म्स ऑफ पी दिया हुआ है. सो मेरे पास एक ही ऑप्शन है, एक ही जो फॉर्मूला हम अप्लाई कर सकते हैं, एंड दैट इज हमारा फॉर्मूला क्या है, दैट इज माइनस पी अपॉन डी डेरिवेटिव डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस. सो माइनस पी, सो पी का वैल्यू हम सब्स्टिट्यूट करेंगे, डी भी है मेरे पास, मेरे पास पी का वैल्यू है, मेरे पास डी का वैल्यू है, बट मेरे पास डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस का वैल्यू नहीं है या उसका फंक्शन नहीं है. सो फर्स्ट विल ट्राई टू फाइंड दैट. सो स्टार्ट करेंगे हमारा सम, द डिमांड फंक्शन इज सॉल्यूशन, ध्यान से देखेंगे एक सम को. सो इट्स गिवन डी इक्वल टू, क्या दिया हुआ है हमें, इट्स पी प्लस सिक्स अपॉन पी माइनस थ्री. सो वी नीड टू फाइंड डेरिवेटिव डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस. सो डिफरेंशिएट बोथ साइड्स विद रिस्पेक्ट टू पी. सो डेरिवेटिव डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस इक्वल टू डी बाय डी पी ऑफ, इट इज पी प्लस सिक्स अपॉन पी माइनस थ्री. फर्दर सॉल्व करेंगे, सो न्यूमरेटर में एक फंक्शन है, डिनोमिनेटर में भी एक फंक्शन है. सो न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर, सो आई विल अप्लाई यू अपॉन वी रूल. सो यू अपॉन वी रूल क्या था, वी स्क्वेयर, सबसे पहले हम डिनोमिनेटर को लिखते थे वी स्क्वेयर, देन वी डेरिवेटिव ऑफ द न्यूमरेटर डी बाय डी पी ऑफ पी प्लस सिक्स, फिर क्या करते थे माइनस, अगर याद होगा तो, देन न्यूमरेटर पी प्लस सिक्स देन डी बाय डी पी ऑफ डिनोमिनेटर दैट इज पी माइनस थ्री. सो यू अपॉन वी, वी स्क्वेयर वी डी यू बाय डी एक्स माइनस यू डी वी बाय डी एक्स. फर्दर सॉल्व करेंगे, ये वैसे ही रहेगा पी माइनस थ्री डेरिवेटिव ऑफ पी प्लस सिक्स, पी डेरिवेटिव ऑफ एक्स विद रिस्पेक्ट टू एक्स वन होता है, डेरिवेटिव ऑफ पी विद रिस्पेक्ट टू पी सिमिलरली वन, एंड कॉन्स्टेंट का डेरिवेटिव इज जीरो माइनस पी प्लस सिक्स एज इट इज, डेरिवेटिव ऑफ पी इज वन और कॉन्स्टेंट का जीरो, द होल अपॉन पी माइनस थ्री द होल स्क्वेयर. फर्दर सॉल्व करेंगे, सो दिस विल बी पी माइनस थ्री, वन माइनस जीरो इज वन, सॉरी वन प्लस जीरो इज वन एंड वन मल्टीप्लाई बाय पी माइनस थ्री इज पी माइनस थ्री, माइनस पी प्लस सिक्स एंड वन माइनस जीरो अगेन इट इज वन, सो दिस विल बी पी माइनस थ्री द होल स्क्वेयर. फर्दर सॉल्व करेंगे, ओपन द ब्रैकेट्स, सो पी माइनस थ्री माइनस पी माइनस सिक्स अपॉन पी माइनस थ्री द होल स्क्वेयर. सो
रेड्यूस हो रहा है, सो माइनस माइनस प्लस, इट विल बिकम माइनस नाइन अपॉन पी माइनस थ्री द होल स्क्वायर, और मेरे पास आ गया वैल्यू डेरिवेटिव डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस। अब वैल्यूज है मेरे पास, अब सारे वैल्यूज है, अब मैं फॉर्मूला यूज कर सकता हूं, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज गिवन बाय, व्हाट इज द फॉर्मूला, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इक्वल टू माइनस पी अपॉन डी डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस। ये हमारा फॉर्मूला है, सब्स्टिट्यूट करेंगे वैल्यूज, माइनस पी एज इट इज, डिमांड डिमांड इज पी प्लस सिक्स अपॉन पी माइनस थ्री मल्टीप्लाई बाय डेरिवेटिव डिमांड दैट इज माइनस नाइन अपॉन पी माइनस थ्री द होल स्क्वायर। सो डेरिवेटिव डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस जीरो, उसका वैल्यू, वो वैल्यूज को मैंने सब्स्टिट्यूट कर दिया। अब फर्दर सॉल्व करेंगे इसको, सो दिस विल बिकम माइनस माइनस प्लस, दैट्स 9p अपॉन, दिस इज p प्लस सिक्स, पी प्लस सिक्स, और डिनोमिनेटर में p माइनस थ्री है, डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर में p माइनस थ्री है, और यहां डिनोमिनेटर में p माइनस थ्री द होल स्क्वायर है, सो दिस कैन बी रिड्यूस्ड। सो पहले सिंपल फॉर्म में लिखूंगा, सो दिस कैन बी रिटन एज पी माइनस थ्री, और ये हो जाएगा हमारा पी माइनस थ्री द होल स्क्वायर, एंड दिस कैन बी रिड्यूस नाउ, एंड देयरफॉर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज गिवन बाय 9p अपॉन p प्लस सिक्स एंड p माइनस थ्री, दिस इज अवर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। बट हमें कब फाइंड करना है, फाइंड द इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कब, एट पी फोर, जब प्राइस फोर होगा तब इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को फाइंड करो। सो व्हेन पी इक्वल टू फोर, जब प्राइस फोर होगा देयरफॉर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज नाइन इंटू फोर अपॉन फोर प्लस सिक्स फोर माइनस थ्री, फर्दर ये हो जाएगा नाइन इंटू फोर, फोर प्लस सिक्स इज टेन, वन नाइन फोर जो थर्टी सिक्स अपॉन टेन, एंड दिस कैन बी रिटन एज वन जीरो इज प्रेजेंट इन द डिनोमिनेटर, सो एक नंबर के बाद डेसिमल डाल देंगे, एंड दिस इज अवर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, एंड देयरफॉर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज 3.6, एंड दिस इज अवर फाइनल आंसर। सो आई होप सम क्लियर है, कंटिन्यू करेंगे विद द सेकेंड सम, फाइंड द प्राइस, इस बार प्राइस फाइंड करना है फॉर द डिमांड फंक्शन डी इक्वल टू टू पी प्लस थ्री अपॉन थ्री पी माइनस वन व्हेन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज 11 अपॉन 14, इस बार प्राइस फाइंड करना है। सो मेथड रिमेन्स द सेम, फॉर्मूला भी सेम होगा बिकॉज एवरेज रेवेन्यू और मार्जिनल रेवेन्यू हमें नहीं दिया गया है बच्चों। सो कंटिन्यू करेंगे, हमारा डिमांड फंक्शन है, डिमांड फंक्शन इज डी इक्वल टू टू पी प्लस थ्री अपॉन थ्री पी माइनस वन, सो डिफरेंशिएट बोथ द साइड्स विद रिस्पेक्ट टू पी, सो दिस विल बिकम अपॉन डी पी इक्वल टू, इसका डेरिवेटिव लेंगे हम, सो यू अपॉन वी, सो वी डेरिवेटिव ऑफ द न्यूमरेटर डी बाई डी पी ऑफ टू पी प्लस थ्री माइनस वी स्क्वायर वी डी बाई डी एक्स माइनस यू टू पी प्लस थ्री एंड डेरिवेटिव ऑफ द डिनोमिनेटर इट इज थ्री पी माइनस वन। होप ये क्लियर है, फर्दर सॉल्व करेंगे, सो थ्री पी माइनस वन द होल स्क्वायर एज इट इज, स्टार्ट करेंगे, ये हमारा थ्री पी माइनस वन है। Now, we'll simplify this. So, 2p, 2 एक constant है, derivative of p with respect to p 1 होता है. So, 2 and 1.
एंड 3 का डेरिवेटिव इज 0 माइनस 2p प्लस 3 अगेन 3 इज अ कॉन्स्टेंट डेरिवेटिव ऑफ p विद रिस्पेक्ट टू p अगेन इट इज 1 माइनस 0 सॉल्व फर्दर ये हो जाएगा 3p माइनस 1 2 माइनस 2p प्लस 3 ये हो जाएगा 3 होल अपॉन 3p माइनस 1 द होल स्क्वायर विल सॉल्व फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे 3 टू जा 6 6p माइनस 2 माइनस 6p प्लस 9 अपॉन 3p माइनस 1 द होल स्क्वायर विल ओपन द ब्रैकेट्स 6p माइनस 2 माइनस 6p माइनस 9 अपॉन 3p माइनस 1 द होल स्क्वायर ये क्या है डेरिवेटिव डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस है हमारा सो ये रिड्यूस हो सकता है प्रीवियस समय भी रिड्यूस हो गया था सो फर्दर डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस का वैल्यू है माइनस टू माइनस 9 माइनस 11 अपॉन 3p माइनस 1 द होल स्क्वायर सो विल स्टार्ट नाउ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज गिवन बाय माइनस p अपॉन d डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस सब्स्टिट्यूट करते सारे वैल्यूज सो प्रीवियस सम में हमें प्राइस दिया था ये सम में हमें प्राइस फाइंड करना है सो यहां पे हमें इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड दिया हुआ है दैट इज 11 अपॉन 14 इक्वल टू माइनस पी अपॉन डी द वैल्यू ऑफ डी इज 2p प्लस 3 एंड 3p माइनस 1 मल्टीप्लाई बाय माइनस 11 अपॉन 3p माइनस 1 द होल स्क्वायर चलो अब सिंप्लीफाई करेंगे सो दिस 11 अपॉन 14 एज इट इज माइनस माइनस प्लस सो ये हो जाएगा 11p ये दिस कैन बी रिटन एज 2p प्लस 3 अपॉन 3p माइनस 1 मल्टीप्लाई बाय 3p माइनस 1 द होल स्क्वायर और ये रिड्यूस हो सकता है फर्दर ये भी रिड्यूस हो जाएगा 11 फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे 1 अपॉन 14 इक्वल टू p अपॉन 2p प्लस 3 एंड 3p माइनस 1 क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे सो 2p प्लस 3 एंड 3p माइनस 1 इक्वल टू 14p एलजेब्रा है हमारा सिंप्लीफाई कर रहे हैं हम फर्दर सॉल्व करेंगे 2p एज इट इज 3p माइनस 1 प्लस 3 3p माइनस 1 इक्वल टू 14p सो 3 टू जस्ट 6p स्क्वायर माइनस 2p प्लस 9p माइनस 3 इक्वल टू 14p विल सिंप्लीफाई 6p स्क्वायर प्लस 9p माइनस 2p माइनस 14p माइनस 3 इक्वल टू 0 फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे 6p स्क्वायर प्लस 9p माइनस माइनस प्लस सो माइनस 16p माइनस 3 इक्वल टू 0 सो जाएगा 6p स्क्वायर 7p ग्रेटर नंबर साइन माइनस 3 इक्वल टू 0 सो ये हमारा प्राइस का वैल्यू इंस्टेड ऑफ गेटिंग द आंसर हमें एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल गया सो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे 10th स्टैंडर्ड में हमने सीखा था सेकंड चैप्टर क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे इक्वेशंस को फाइंड करते हैं वैल्यूज को फाइंड करते हैं सो सिंप्लीफाई करेंगे 6 थ्री जा 18 18 के फैक्टर्स फाइंड करेंगे हम विच ऑन सब्ट्रैक्टिंग विल गिव 7 6 थ्री जा 18 18 के फैक्टर्स विच ऑन सब्ट्रैक्टिंग गिव 7 सो 9 टू जा 18 एंड सब्ट्रैक्शन होगा सो विल पुट फर्स्ट दिस एंड देन ओपोजिट साइन
हमारा बेसिक्स था. सो 6p स्क्वायर माइनस 9p प्लस 2p माइनस 3 इक्वल टू 0. विल टेक कॉमन फ्रॉम बोथ द साइड्स. ये हो जाएगा 3p हमारा कॉमन है. सो 2p माइनस 3 प्लस इसमें से कुछ भी कॉमन नहीं है 1 लिखेंगे. 2p माइनस 3 इक्वल टू 0. सो 2p माइनस 3 एंड 3p प्लस 1 इक्वल टू 0. सो 2p माइनस 3 इक्वल टू 0 और 3p प्लस 1 इक्वल टू 0. 2p माइनस 3 इक्वल टू 0. सो 2p इक्वल टू 0 प्लस 3. 2p इक्वल टू 3. p का वैल्यू हमारा आ गया 3/2. ये केस में देखते 3p इक्वल टू 0 माइनस 1. 3p इक्वल टू माइनस 1. p इक्वल टू माइनस 1/3. सो प्राइस के हमारे दो वैल्यूज आए 3/2 एक माइनस 1/3 है. क्या प्राइस कभी नेगेटिव हो सकता है? नो. सिंस प्राइस cannot be negative, therefore finally हमारा price का value आ गया 3/2. सो हमें पूछा है find the price, therefore price is 3/2. Hope the sum is clear. बहुत ही सिंपल सम था. प्रीवियस केस में हमें इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड फाइंड करना था. ये केस में प्राइस फाइंड करना था. प्राइस आंसर आ गया होता बट हमें क्वाड्रेटिक आ गया. सो क्वाड्रेटिक को हमने सॉल्व किया हमारे 10 स्टैंडर्ड के मेथड से. कंटिन्यू करेंगे हमारा नेक्स्ट सम. इफ डिमांड फंक्शन डी हमें दिया हुआ है, फाइंड द इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड फाइंड करना है. हमें पता है क्या फाइंड करना है, हमें आ गया अभी. इफ पी इक्वल टू 5 एंड पी इक्वल टू 2, सो हमारे पास दो सम्स है ये केस में. एंड कमेंट ऑन द रिजल्ट. रिजल्ट पे कमेंट करना है. अब ये क्या होता है, प्रीवियस सम्स में तो ये सब आया भी नहीं था हमारे पास. कमेंट ऑन द रिजल्ट क्या है देखते हैं, सम्स करते फिर पता चल जाएगा. सो विल स्टार्ट विद अवर सम्स. सो दो सम है. सो फर्स्ट करेंगे. सो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड ही फाइंड करना है. सो हमारा दिया हुआ है डिमांड इज अ फंक्शन ऑफ प्राइस. इन ये केस में क्वाड्रेटिक के फॉर्म में है. इट इज 50 माइनस 3p माइनस पी स्क्वेयर. सो डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस इट विल बी कॉन्स्टेंट का वैल्यू 0 माइनस 3. डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू पी इज 1 एंड x रेस टू n. x रेस टू n विद रिस्पेक्ट टू x होता था nx n माइनस 1. सो p का स्क्वायर हो जाएगा 2p एंड पावर 2 माइनस 1. सो दिस विल बिकम 2p एंड 2 माइनस 1 तो 1 ही आ जाएगा. विल सॉल्व फर्दर. सो डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस का वैल्यू है हमारा माइनस 3 माइनस 2p. नाउ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज गिवन बाय इक्वल टू माइनस p अपॉन d इंटू डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस. विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज माइनस p. सो ये केस में हमारे पास p का वैल्यू है 5. सो लिखते हैं माइनस 5. d का वैल्यू है 50 माइनस 3p माइनस p स्क्वेयर मल्टीप्लाई बाय डेरिवेटिव डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस वैल्यू है माइनस 3 माइनस 2p. सिंप्लीफाई करते हैं. सो जहाँ जहाँ p है हमारा माइनस 5, जहाँ p हम सब्स्टिट्यूट कर देते 50 माइनस p, हमारे केस में 5 लेना है. सो 3p इज 5 माइनस 5 का स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय माइनस 3 माइनस 2 इंटू 5. सो दिस इज 2 इंटू 5. माइनस 3 माइनस 2 नहीं है, 2 5 के साथ पहले मल्टीप्लाई होगा. सो दिस विल बिकम माइनस 5 द होल अपॉन 50 माइनस 5 3 जा 15 एंड 5 25 मल्टीप्लाई बाय ये हो जाएगा माइनस 3 माइनस 10. इसको फर्दर सॉल्व करेंगे हम. सो माइनस 5 माइनस 5 अपॉन 50 माइनस माइनस प्लस 20 30 40 एंड दिस विल बिकम माइनस माइनस प्लस माइनस 13. फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे. माइनस 5 अपॉन 50 माइनस 40 इज 10 मल्टीप्लाई बाय माइनस 13. 5 3 जा 15 65 अपॉन 10 दिस कैन बी रिटन एज 6.5.
एंड दैट इज अवर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. सो हमारा इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का वैल्यू आ गया 6.5. अब हमें कमेंट करना है, कमेंट ऑन द रिजल्ट. ये हमारा रिजल्ट, इस पे कमेंट करना है. सो कमेंट मतलब हमें ये बताना है कि हमारा जो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का जो वैल्यू है वो डिमांड हमारा इलास्टिक है कि इन इलास्टिक है. सो अगर इफ द वैल्यू इज जीरो और बिटवीन जीरो एंड वन देन द डिमांड इज इन इलास्टिक. हमने प्रीवियस केस में देखे. और इफ द वैल्यू इज वन और ग्रेटर देन वन देन द डिमांड इज इलास्टिक. देखेंगे सिंस 6.5 इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1, देयरफोर इलास्टिसिटी इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1 एंड देयरफोर डिमांड इज इलास्टिक. सो हमारे पास दो पॉसिबल वैल्यूज है. सो इफ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज ग्रेटर देन इक्वल टू 0 एंड लेस देन 1, सो आएगा इन इलास्टिक. एंड इफ इट इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1 तो आएगा इलास्टिक. ये दो पॉसिबल वैल्यूज हो सकते हैं. हमने स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन में देख लिया था. सो ये दो हमें याद रखना है. इफ इट इज ग्रेटर देन इक्वल टू 0 एंड लेस देन 1 तो आएगा इन इलास्टिक. इट इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1 तो आएगा इलास्टिक. सो बिकॉज दिस इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1 एंड देयरफॉर इट इज इलास्टिक. अब डिमांड इज इलास्टिक वही है. कंटिन्यू करेंगे सेकेंड सम. व्हेन पी इज 2, प्राइस 2 होगा तो क्या होगा. सो सेम हमारा दिस पार्ट विल रिमेन सेम. देखो यहां तक हमारा सेम रहने वाला है. सो फर्स्ट विल राइट इट डाउन. सेकेंड सॉल्यूशन हमारा डिमांड है 50 minus 3p minus p square. सो डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस कैन बी रिटन एज 0 minus 3 minus 2p. सो डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस कैन बी रिटन एज -3p minus 2p. नाउ इट इज गिवन बाय -p/d मल्टीप्लाई बाय डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस. सो -p/d इज 50 minus 3p minus p square मल्टीप्लाई बाय -3 minus 2p. सो विल स्टार्ट व्हेन प्राइस इज 2. जब प्राइस 2 होगा तो स्टार्ट करेंगे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इक्वल टू -2 upon 50 minus 3 multiplied by 2 minus 2 square multiplied by -3 minus 2 multiplied by 2. Further, -2 upon 50 minus 3 to the 6 and 2 ka square 4. This will become -3 minus 4. So -2 upon 50 minus -6 plus 4 10. -7. सो ये हो जाएगा हमारा फर्दर -2 multiplied by -7 दी होल अपॉन 40. सो -7 to the 14 14 upon 40. सो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज 14 upon 40. अगर हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हमारा 0 point आएगा बिकॉज न्यूमरेटर हमारा लेस देन है. सो सिंस 14 upon 40 इज बिटवीन 14 upon 40 इज ग्रेटर देन 0 एंड लेस देन 1, देयरफॉर हमारा इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज लेस देन 1. देयरफॉर डिमांड इज लेस देन 1. लेस देन 1 के लिए क्या आएगा, ये रहा लेस देन 1. इट इज इन इलास्टिक. प्रीवियस केस में 6.5 था, इलास्टिक था. इस बार हमारा लेस देन 1 है. सो डिमांड इज इन इलास्टिक.
सो ये केस में हमारा डिमांड इज इन इलास्टिक. सो कंटिन्यू करेंगे विद द नेक्स्ट सम. क्वेश्चन नंबर 11. फॉर द डिमांड फंक्शन डी इक्वल टू 100 माइनस पी स्क्वायर अपॉन 2 फाइंड द इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. डिमांड दिया है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड फाइंड करना है. बस हमारे पास एक ही फॉर्मूला है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इक्वल टू माइनस पी अपॉन डी डेरिवेटिव डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस. सो हमारे पास दो सम्स है, व्हेन पी इज 10 एंड पी इज 6 एंड कमेंट ऑन द रिजल्ट. सो प्रीवियस सम के जैसा ही है, स्टार्ट करेंगे. फर्स्ट क्वेश्चन हमें दिया हुआ है डिमांड डी इक्वल टू 100 माइनस पी स्क्वायर अपॉन 2. सो डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस, 100 इज अ कॉन्स्टेंट विल बी 0, p square x is 2 and nx n minus 1, this will become 2p upon 2. So, ये reduce हो सकता है, and therefore derivative of demand with respect to price का value आ गया हमारा minus p. We'll start elasticity of demand equal to minus p upon d derivative of demand with respect to price. Substitute करेंगे values, minus p as it is, demand का value, it is 100 minus p square upon 2. मल्टीप्लाई बाई डेरिवेटिव डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस इज माइनस पी. सो विल स्टार्ट, वी नीड टू फाइंड इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड व्हेन द वैल्यू ऑफ प्राइस इज 10, व्हेन पी इक्वल टू 10, एंड देयरफॉर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इक्वल टू माइनस माइनस प्लस, सो इट विल बी पी स्क्वेयर. सो पी स्क्वेयर 10 का स्क्वेयर अपॉन 100 माइनस 10 स्क्वायर अपॉन 2. बहुत ही सिंपल है. सो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इक्वल टू 100 अपॉन 100 माइनस 100 अपॉन 2. सो 100 अपॉन 100 माइनस 50. सो इट इज 100 अपॉन 50. सो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आ गया 2. सो 2 इज greater than 1, therefore elasticity of demand is greater, therefore हमारा demand is क्या है, हमारा demand elastic. previous sum में हमने देखा demand is elastic because it is greater than equal to 1. अब लिख सकते हो greater than equal to 1. we'll solve further. second question again, when d equal to 100 minus p square upon 2 derivative of demand with respect to price is given by 0 minus 2p upon 2. So derivative of demand with respect to price is minus p. Elasticity of demand is minus p upon d derivative of demand with respect to price. So minus p upon d multiply by derivative minus p. So jayega minus minus plus p square upon demand is 100 minus p square upon 2. So we need to find when price is 6, and therefore elasticity of demand equal to 6 square upon 100 minus 6 square upon 2. We'll solve further. Elasticity of demand is equal to 36 upon 100 minus 36 upon 2. So, ये हो जाएगा 36 अपॉन 100 माइनस 18. सो हो जाएगा 36 अपॉन 100 माइनस 18, 82. सो विल सॉल्व फर्दर. सो ये हो जाएगा 2 वन जै 2, 2 एट जै 16, 2 फोर जै 2 वन जै 2. फर्दर रिड्यूस करेंगे, 3 सिक्स जै 18, 3 वन जै 3, सो फर्दर रिड्यूस नहीं हो रहा है, सॉरी. सो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज 18 अपॉन 41. इफ आई ट्राई टू, अगर मैं इसको डिवाइड करूं, सो ये मेरा 0 पॉइंट हो जाएगा. सो 18 अपॉन 41 लाइज बिटवीन 0 एंड 1, एंड देयरफॉर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड लाइज बिटवीन 0 एंड 1, देयरफॉर डिमांड इज इन इलास्टिक.
सो प्रीवियस सम हमारा था डिमांड इज इलास्टिक, ये केस में हमारा डिमांड इज इनइलास्टिक आया बिकॉज इट लाइज बिटवीन 18 एंड 41. फाइंड द इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. सो दिस इज अवर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड एंड कमेंट ऑन द रिजल्ट. सो दिस इज अवर कमेंट ऑन द रिजल्ट. एंड ये केस में हमारा इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड वॉज दिस वन. विल कंटिन्यू विद अवर नेक्स्ट सम. अ मैन्युफैक्चरिंग कंपनी प्रोड्यूसेस एक्स आइटम्स, एक्स आइटम्स को प्रोड्यूस कर रहे, तो वो हमारा हो गया, ये है हमारा डिमांड. डिमांड एट अ टोटल कॉस्ट ऑफ रुपीज 40 + 2x, देयर प्राइस इज गिवन एज पी इक्वल 120 - x. फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स फॉर विच रेवेन्यू इज इंक्रीजिंग, सेकेंड प्रॉफिट इज इंक्रीजिंग, एंड थर्ड ऑल्सो फाइंड इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड फॉर प्राइस 80. सो हमारे जो हमने प्रीवियस वीडियो में जो हमने सम्स किए थे वो टाइप का सम यहाँ पे हमें करना है अभी. एंड जो आज हमने जो सम सीखा वो दोनों का कॉम्बिनेशन है. स्टार्ट करेंगे ये सम को. सो फर्स्ट वन इज रेवेन्यू इज इंक्रीजिंग. हमें एक्स का वैल्यू फाइंड करना है जब रेवेन्यू इंक्रीज होता है. अब स्टूडेंट्स हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था कि रेवेन्यू का फॉर्मूला क्या था. स्टार्ट करेंगे सम हमारा. सो इज रेवेन्यू, रेवेन्यू इज प्राइस मल्टीप्लाई बाय डिमांड, अगर याद होगा तो. एंड व्हाट इज प्राइस, हमारा प्राइस है 120 - x. एंड व्हाट इज डिमांड, यस हमें एक्स आइटम्स को प्रोड्यूस करना है, सो वो हमारा डिमांड है. सो दिस विल बिकम 120 x - x². सो अवर रेवेन्यू इज 120 x - x² और हमें इस डिमांड का वैल्यू फाइंड करना है जब रेवेन्यू इज इंक्रीजिंग, और जब भी इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग आया तो यस हमें डेरिवेटिव लेना होता है. सो स्टार्ट करेंगे, डिफरेंशिएट बोथ साइड्स विद रिस्पेक्ट टू एक्स. सो दिस विल बिकम dr/dx = 120 इज अ कॉन्स्टेंट, डेरिवेटिव ऑफ x इज 1 एंड x² इज 2x. सो ये हो जाएगा 120 - 2x. क्या है ये हमारा डेरिवेटिव ऑफ r विद रिस्पेक्ट टू x. नाउ सिंस रेवेन्यू इज इंक्रीजिंग, सो dr/dx इज greater than 0. So 120 - 2x is greater than 0. So 120 is greater than 0 + 2x. So 120 is greater than 2x. So 2x is less than 120. So x is less than 120/2. So x is less than 60. Therefore revenue is increasing. For x less than 60. Next, profit is increasing. Second करना है हमें profit के लिए. So it is profit. Profit and it is denoted by this symbol. And what is profit? It is revenue minus total cost. कितना cost हुआ था? प्रॉफिट, रेवेन्यू कितना कमाया, कितना खर्चा होता, रेवेन्यू माइनस कॉस्ट. एंड व्हाट इज रेवेन्यू ओवर हियर, रेवेन्यू यस हमने निकाला है, रेवेन्यू इज 120x माइनस x² माइनस कॉस्ट. व्हाट इज कॉस्ट, टोटल कॉस्ट इज 40 + 2x. सो 40 + 2x सिंप्लीफाई करेंगे. So 120x माइनस x² माइनस 40 - 2x, ये हो जाएगा, विल सिंप्लीफाई 120x - 2x. सिंपल फॉर्म में लिखेंगे, सो माइनस x² विल राइट फर्स्ट, प्लस 120x - 2x - 40, ये हो जाएगा माइनस x² प्लस 118x
minus 40. And this is our profit. It is minus x square plus 118 minus 40. So हमें दिया है profit is increasing. वापस increasing आया. Differentiate करेंगे. With respect to क्या लेंगे? जो right hand side पे जो variable होता है उसके with respect to लिया जाता है. So हम with respect to x लेंगे हमारा. So this will become माइनस एक्स स्क्वायर है. माइनस एज इट इज एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव होता है 2x प्लस 118 इज अ कॉन्स्टेंट. एक्स का डेरिवेटिव इज 1 एंड कॉन्स्टेंट का डेरिवेटिव इज 0. विल सॉल्व फर्दर. दिस विल बिकम माइनस 2x प्लस 118. नाउ सिंस प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है. सिंस प्रॉफिट इज इंक्रीजिंग एंड देयरफॉर इंक्रीजिंग के लिए क्या होता है? इट इज ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो. सो माइनस 2x प्लस 118 इज ग्रेटर देन जीरो. 118 इज ग्रेटर देन जीरो प्लस 2x. 118 इज ग्रेटर देन 2x. 2x इज लेस देन 118. x इज लेस देन 118 अपॉन 2. 2 5 जा 10. 11 2 9 जा 18. सो x इज लेस देन 59 एंड देयरफॉर प्रॉफिट इज इंक्रीजिंग कब? फॉर एक्स लेस देन 59. सो विल कंटिन्यू. सो दिस वॉज अवर सो फर्स्ट पार्ट यहां एंड हुआ हमारा. देन सेकेंड पार्ट we'll continue with our last part. Also find elasticity of demand. हमें elasticity of demand find करना है. For price 80. So formula क्या है? Minus P upon D. Multiply by derivative of demand with respect to price. So elasticity of demand find करने के लिए आपके पास demand function होना चाहिए. एंड डिमांड इज अ फंक्शन ऑफ प्राइस. हमने देखा मॉड्यूल प्रीवियस मॉड्यूल में द डिमांड इज अ फंक्शन ऑफ प्राइस. सो डिमांड हमारे पास होना चाहिए इन टर्म्स ऑफ प्राइस. सो अगर इस क्वेश्चन में अगर हम देखें तो हमारे पास डिमांड इन टर्म्स ऑफ प्राइस नहीं दिया हुआ है, बट हमारे पास प्राइस इन टर्म्स ऑफ डिमांड दिया हुआ है. हमें प्राइस दिया हुआ है. विल स्टार्ट विद द थर्ड पार्ट. हमारे पास प्राइस है and price is 120 minus x, but मुझे क्या चाहिए? demand should be a function of price. so question में हमने देखा starting में मैंने बता दिया x items मेरा demand है. so I can rearrange this. so minus x will come on LHS plus हो जाएगा. ये हो जाएगा 120 minus p. yes अब मेरा demand function मिल गया मुझे. so this is my demand function. demand function is x equal to 120 minus p. अब कैसे सॉल्व करना है? अभी आगे का पार्ट सिंपल है. सो x equal to 120 minus p. डिफ्रेंशिएट बोथ द साइड विद रिस्पेक्ट टू p. विद रिस्पेक्ट टू p लेंगे विद रिस्पेक्ट टू प्राइस. सो हो जाएगा dx अपॉन dp. डेरिवेटिव कॉन्स्टेंट इज जीरो. Derivative of P with respect to P is, yes, good, 1. Elasticity of demand, and it is given by minus P upon D, derivative of demand with respect to price. So, हमारे ये केस में हमारा demand X है, variable अलग use किया हुआ है, बस उतना ही फर्क है. And it is DX upon DP. So minus P, and what is the value of X? It is 120 minus P. Multiply by DX upon DP, and DX upon DP is minus 1. This can be further rewritten as, further solve karenge. So minus minus plus, ye ho jayega P upon 120 minus P. Elasticity of demand. Now when
प्राइस इज 80, जब प्राइस 80 होगा तब हम सॉल्व करेंगे. सो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज इक्वल टू 80 अपॉन 120 माइनस 80, सो इट इज 80 अपॉन 40. सो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज 2, एंड दिस इज अवर फाइनल आंसर. सो हमें इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का वैल्यू मिल गया. बहुत ही इंपॉर्टेंट सम है ये, ताकि हमारा कंफ्यूजन दूर हो जाए, बिकॉज डिमांड इज ऑलवेज अ फंक्शन ऑफ प्राइस. सो प्रीवियस केस में डिमांड इन फंक्शन इन टर्म्स ऑफ प्राइस दिया था, बट यहाँ पे डिमांड इन टर्म्स ऑफ प्राइस नहीं दिया था, प्राइस इन टर्म्स ऑफ डिमांड दिया था. सो हमने डिमांड फंक्शन का वैल्यू फाइंड किया सबसे पहले, और हमारा यहाँ पे डिमांड एक्स है, सो मैंने एक्स का वैल्यू फाइंड किया, बिकॉज हमारा जो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का जो फॉर्मूला है वो है माइनस पी अपॉन डी इंटू डेरिवेटिव ऑफ डिमांड विद रिस्पेक्ट टू प्राइस. सो हमारे पास डिमांड इन टर्म्स ऑफ प्राइस होना चाहिए. सो सबसे पहले हमने वो किए, डिमांड इज अ फंक्शन ऑफ प्राइस, फिर उसका डेरिवेटिव लिया. अब यहाँ पे इंस्टेड ऑफ डिमांड का डी दे हैव यूज्ड एक्स, सो हमने सिर्फ वेरिएबल अलग यूज किया हुआ है एक्स, फिर हमने सब्सटीट्यूट किया एंड वी गॉट द इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड एज 2. सो 2 इट इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1. सो ये हमारा परफेक्टली, ये हमारा इलास्टिक है, डिमांड इलास्टिक है, बट हमें रिजल्ट नहीं पूछा है. सो हम यहाँ पे स्टॉप करते हैं. विल कंटिन्यू विद अवर नेक्स्ट सम, विल कंटिन्यू विद अवर लास्ट सम. सो हमारा जो लास्ट सम है वो इट इज बेस्ड ऑन मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम. सो बिफोर वी स्टार्ट विद द सम, पहले उसका थोड़ा थियरी पार्ट देख लेते हैं हम. तो मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, फॉर एनी पर्सन विथ इनकम एक्स हिज कंजम्पशन एक्सपेंडिचर डिपेंड्स ऑन एक्स. यस, एक्सपेंडिचर किस पे डिपेंड करेगा कभी भी? कितना हम कमा रहे, इनकम पे. सो हमारा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर इट इज गिवन एज ई ऑफ सी, इट इज ऑलवेज अ फंक्शन ऑफ इनकम, इट इज एक्स. सो हमारा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है ये. सो दिस इज अवर कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. सो वी नीड टू फाइंड द वैल्यूज ऑफ मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम एंड मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सप्लाई. सॉरी, सेव, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव. सो मार्जिनल प्रोपेंसिटी कंज्यूम कैसे मिलेगा? When we take the derivative of the consumption expenditure with respect to income, that is x, हमारा जो income होगा उसके with respect to लेंगे, तो हमें marginal propensity to consume मिल जाएगा. अब हमें find करना है MPS, ये हमारा MPC था. So marginal propensity to supply, so हमारे पास एक relation है, and that relation is MPC plus MPS equal to 1. We'll use this relation to find the value of MPS. So हमें MPC मिल जाएगा and MPS will get both the values. Then average propensity to consume, average आ गया, average previous में भी आया था, average we divide by X. So APC, average propensity to consume is consumption expenditure divide by X. And we need to find average propensity to save. So हमें पता है एक relation APC plus APS equal to 1. सो यहाँ से हम APS का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं. सो हमें ये 4 फॉर्मूलाज याद रखना है. सो MPC इज डेरिवेटिव ऑफ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर विद रिस्पेक्ट टू X, एंड देन विल फाइंड MPS बाय दिस रिलेशन. देन एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम इज EC अपॉन X, फिर ये रिलेशन से हम एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव फाइंड करेंगे. सो विल स्टार्ट विद द लास्ट सम एक्सरसाइज का, और स्टूडेंट्स मैंने सम पहले से करके रखा है. सो आई विल जस्ट एक्सप्लेन, बहुत ही सिंपल सम है, ठीक है? तो स्टार्ट करते हैं. फाइंड मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव, एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव. इफ द एक्सपेंडिचर, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर हमें दिया हुआ है ऑफ अ पर्सन विथ इनकम आई, यहाँ पे इनकम आई है, हमने जो इंट्रोडक्शन देगा उसमें हमारा इनकम एक्स था, यहाँ पे आई है, इज गिवन एज कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ई सी इक्वल टू 0.0003 आई स्क्वेयर प्लस 0.075 आई. सो हमें फाइंड करना है व्हेन आई इनकम इज 1000. सो स्टार्ट करेंगे. हमारा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर इज गिवन एज 0.0003 आई स्क्वेयर प्लस 0.075 आई. सो हमें फाइंड करना है एमपीसी. सो एमपीसी याद आ रहा है, एमपीसी कैसे था? यार एमपीसी, एमपीसी इज
derivative of consumption expenditure with respect to income. So with respect to income, हमारा यहाँ पे I income है. So derivative लेंगे इसका. So question लिखा हुआ है, with respect to I derivative लेंगे. So 0.003 is a constant. I square, it is similar to x raised to n. Nx, n minus 1. So 2i, 2 minus 1 is 1. So 2i आएगा. Then 0.075, derivative of x with respect to x, 1 होता है. So derivative of I with respect to I, 1 हो जाएगा. And this is our final MPC. बट हमें MPC कब फाइंड करना है? When income is 1000. So we'll substitute, when I equal to 1000, we'll substitute 1000. Further simplify किया मैंने. So MPC मेरा आ गया 0.075. अब मुझे फाइंड करना है MPS, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव. एंड आई नो वन रिलेशन, MPC प्लस MPS इक्वल टू 1, 0.675 प्लस MPS इक्वल टू 1, ट्रांसफर ऑन RHS, आ गया मेरा MPS इक्वल टू 0.325. सो हमारा MPC MPS आ गया. नाउ APC एंड APS फाइंड करना है. अब APC क्या है? सो वो भी हमने प्रीवियस देखा था. APC इज हमारा जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है उसको हम इनकम से डिवाइड करेंगे. सो हमारा जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है उसको मैंने इनकम आई से डिवाइड करूंगा. सो ये मेरा क्वेश्चन है, 0.0003 आई स्क्वायर प्लस 0.075 अपॉन आई. सो डिनोमिनेटर को स्प्लिट करेंगे. सो फर्दर सिंप्लीफाई हुआ, रेड्यूस हो गया. व्हेन आई इक्वल टू 1000 सब्सटीट्यूट किए हमने, एंड देन सिंप्लीफाई होके 0.375 इज अवर फाइनल आंसर APC. अब APS फाइंड करना है. एंड वी नो वन रिलेशन, APC प्लस APS इक्वल टू 1. उस रिलेशन में वैल्यूज को सब्सटीट्यूट कर दिया और APS का वैल्यू आ गया. सो बहुत ही सिंपल सम था. सो आई होप आपको सम समझा है. और यहाँ हम हमारा चैप्टर एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव्स को फिनिश करते हैं. सो स्टूडेंट्स, वीडियो को अच्छे से देख लेना एक दो बार, तब और प्रैक्टिस भी करना, तब जाके आपको सम्स अच्छे से समझेंगे. और अगर कोई डाउट्स है तो कमेंट बॉक्स में प्लीज़ मेंशन कर देना. विल ट्राई मैक्सिमम, जितना पॉसिबल होगा हम डाउट्स को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे. थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में.